अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गादी खां से। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको दोस्तों को बहुत ज़बरदस्त और अच्छी और मैं आपको लाट दिखा रहा हूँ। दोस्तों की फरमाइश थी यूसुफ भाई कोई टैडी बकरियों की लाट, बरबरी टैडी बकरियों की लाट दिखाएँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत स्पेशल और अच्छी हैवी लाट मैं अपने दोस्तों को दिखा रहा हूँ। बहुत इंशाल्लाह लाट जो है बहुत पसंद है कि बहुत ज़बरदस्त और चुनी हुई बकरियाँ हैं। हर बकरी इसमें एक से बढ़कर एक खूबसूरत, इंतहाई और मुनासिब और अच्छे रेट पे आपको दूंगा। जो रेट में दूंगा ना आपको वो बहुत इंतहाई और मुनासिब और अच्छा रेट होगा। बकरी इसमें एक से बढ़कर एक और मैं आपको इनकी पूरी इन्फॉर्मेशन, मालूमात और सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा। वीडियो आराम से पूरी देखना, वीडियो मेरी पूरी देखेंगे इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। इंशाल्लाह मेरी बातें बहुत पसंद आएंगी। मैं रेट जो आपको बताऊंगा इंशाल्लाह आपको मेरी पूरी उसी टाइम आप लाट उठा लेंगे। रेट बिल्कुल इंतहाई मुनासिब होगा। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ आप सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूं। देखिए मेरे दोस्त, मैं लाट जो दिखा रहा हूँ बहुत ही ज़बरदस्त है और मैं आपको बरबरी और टैडी बकरी दिखा रहा हूँ। और टोटल जो नागन है ये 38 बकरियों की लाट है। 38 बकरियों की लाट और इसमें जो है ना उम्र में जो आ रही है पहला सुबह दूसरा सुबह, नौजवान और यंग बकरियां हैं माशाल्लाह मेरे दोस्त। और अच्छी क्वालिटी वाली बकरियां, बहुत ही ज़बरदस्त खड़े कानों में बकरियां। जो मेरा दोस्त फार्मिंग का शौक़ रखता है, जो मेरा दोस्त फार्मिंग करना चाहता है, मैं गुजारिश यही करता हूँ मेरे दोस्त आप सबसे पहले आप बरबरी टैडी से काम स्टार्ट करें। बरबरी टैडी मैं दोस्त इस वजह से आपको बताता हूँ, इनको जहाँ भी रखें और जो बरबरी टैडी ना ये सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास सब कुछ ये बर्दाश्त करती है। इसी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ मेरे दोस्त, इनको जहाँ भी लेके पालें आराम से आप इनको पालते हैं। हालांकि इनको आपके पास अगर चरांद के इसी तरह चरांद भी है ना, आप इनको फ्री में आसानी के साथ चरांद करा सकते हैं। देखो जैसे हम चरांद कराए ना, आपके पास भी अगर इसी तरह की चरांद है बिल्कुल आप इनको फ्री में पाल सकते हैं। इनका कोई भी ख़र्चा नहीं है मेरे दोस्त। हम भी इनको चरांद पे पाला हुआ है, कोई नहीं हमारी कोई ऐसी ग़िज़ा जो कोई अच्छी ग़िज़ा हो हम उस पर पालें, सिर्फ हम भी चरांद कराते हैं। अगर आपके पास भी चरांद है आप भी पालें। और मेरे दोस्त जो अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं ना मेरे दोस्त, आप खुद सोचें 38 बकरियां हैं ना मेरे दोस्त, अगर दो बच्चे दे आपको खुद अंदाज़ा होगा 2 3 4 बच्चे देते हैं। वैसे 3 से 4 बच्चे देती है। किसी से भी पूछ लें जो टैडी बकरी है ना फार्मिंग के लिए सिर्फ कामयाब ये टैडी बकरी होती है, इससे अलावा ज़्यादा कोई बेहतर नहीं है। क्योंकि फार्मिंग के अगर टोपे पे आते हैं सिर्फ आपको गुजारिश यही करता हूँ मेरे दोस्त, अगर आप काम करना चाहें टैडी से काम स्टार्ट करें। आपको जितना भी बकरी चाहिए 10 चाहिए 20 चाहिए 50 चाहिए 100 चाहिए, जितना भी चाहिए आपको मिलेगी। बिस्मिल्लाह गोट फार्म को आपको विज़िट करना पड़ेगा। अगर आप हो सके आप मसरूफ़ हैं, अगर आप विज़िट करना चाहते हैं विज़िट भी कर सकते हैं। अगर मसरूफ़ियत की वजह से आप नहीं भी आना चाहते हैं मैं आपको कार्गो भी कर सकता हूँ। ऑल पूरा पाकिस्तान मेरी कार्गो सर्विस मौजूद है। लोकेशन मेरी डेरा गादी खान है, जामपुर रोड पुलशोरा, ये मेरी लोकेशन है। आप इस लोकेशन पर आके हमारे पास आ सकते हैं। हमारा विज़िट बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विज़िट करते हैं। तरह तरह का आपको जानवर मिलेंगे। 2022 की कुर्बानी के लिए बकरे भी लेने चाहिए, बकरे भी मिलेंगे, मुंदरे छतरे हर तरह की आपको क्वालिटी मिलेगी। अगर पूरी लाट आप चाहें पूरी लाट का जो रेट होगा एक होगा, अगर कुछ अलग लेना चाहें उनका रेट अलग होगा, एक नहीं होगा। क्योंकि मेरे दोस्त मुख्तलिफ बकरियाँ आपको साफ बात है, अच्छी बकरियाँ माशाल्लाह। इसमें 30,000 वाली बकरी मौजूद है, 35 वाली है, कोई ऐसी भी 18 वाली बकरी में जो रेट मैं आपको दूंगा रेट मेरा बहुत ही कम होगा, अच्छा रेट होगा। चीज़ें मेरे दोस्त साफ़ सुथरी चीज़ें हैं मेरे दोस्त। बकरी इसमें एक से बढ़कर क्रॉस हो चुके हैं मेरे दोस्त। ऐसी हैं कोई 3 महीने की, कोई 4 महीने की, 2 महीने की, 2.5 महीने की, ऐसी सब क्रॉस शुदा है मेरे दोस्त। और माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है। आप बिस्मिल्लाह पढ़ के आप काम स्टार्ट करें, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप किसी भी नस्ल के लिए जानवर लेना चाहते हैं हमसे रब्ता करें, आए हमें मिलें। बिस्मिल्लाह गोट फार्म का आप विज़िट करें। तरह तरह के आपको जानवर मिलेंगे, आपको हर तरह के आपको जानवर मिलेंगे। इनमें बकरियाँ जो है ना अबलग में भी आ रही है, मक्की चीनी टड्डी गुलाबी हर तरह की बकरियां आ रही हैं। बहुत ही ज़बरदस्त है। ज़्यादा जो तादाद इसमें आ रही है ना वो गोनी बकरियों की तादाद है।
माशाल्लाह खूबसूरत है, तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। वाइट गुलाबी बकरियाँ भी आपके सामने ये देखें माशाल्लाह दोस्त शामिल हैं, अच्छी बकरियाँ शामिल है। काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट यूसुफ भाई की हमें अच्छी टैडी बकरियों की बर्बरी की वीडियो बना के दिखाएँ। आज जो अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो वीडियो आपको दिखा दी, इंशाल्लाह मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी। इंशाल्लाह फार्मिंग के लिए मेरे दोस्त ये बहुत ही कामयाब बकरियाँ हैं, अच्छी बकरियाँ। इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह का पढ़ के ये काम स्टार्ट करें, इंशाल्लाह आपको अच्छा खासा मिलेगा। और ख़ुद सोचें मेरे दोस्त, अगर आप किसी भी नस्ल के लिए आप को जानवर चाहिए हमसे रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको तरह तरह के आपको जानवर मिलेंगे। ये स्पेशल जो बकरियों की मैं आपको लाट दिखा रहा हूँ, स्पेशल बना के दिखा रहा हूँ। हर बकरी इसमें चुनी हुई बकरी है, अच्छी बकरी है मेरे दोस्त देखें, और ख़ूबसूरत। और इसमें एक्टिव डबल हड्डी में तमाम के तमाम बड़ी बकरी इसमें कोई भी नहीं है। मुँह से 2 दांत 4 दांत 6 दांत। हालांकि हम वैसे बकरी को ना लेट क्रॉस कराते हैं क्योंकि ब्रीडिंग अच्छी होती है, नस्ल अच्छी होती है। मज़े की बात यह है मेरे दोस्त, टैडी बकरी जो है ना, जैसे इनकी उम्र ज़्यादा होती जाए ये बच्चे जो है ना ज़्यादा देती है। इनका ये बहुत ही फ़ायदा है मेरे दोस्त। इस वजह से मैं गुजारिश करता हूँ मेरे दोस्त, आप टैडी बकरी आप फार्मिंग स्टार्ट करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। मैं आपको रेट बताता हूँ, रेट जो होगा एक होगा, अच्छा रेट होगा। इंशाल्लाह रेट मेरा बहुत ही पसंद आएगा, इंशाल्लाह मेरी आप लाट उठा लेंगे। रेट मैं आपको बताता हूँ, अगर लाट की लाट आप उठाएँ उनका रेट एक होगा, अगर कुछ अलग लें उनका रेट अलग होगा, एक नहीं होगा मेरे दोस्त। इनका रेट सुन लें, रेट मैं आपको बताता हूँ। इनका रेट जो होगा वो सिर्फ 18,500 के हिसाब से मैं आपको रेट दूँगा। रेट इंशाल्लाह मैं आपको बहुत ही कम दे दिया है। अगर लाट की लाट ले आपको एक रेट पे मिलेगी, अगर कुछ अलग ले उनका रेट अलग होगा, एक नहीं होगा। देखिए माशाल्लाह ये ऐसी बकरी भी हम आपको 18,500 के हिसाब से दे रहे हैं। देखिए मेरे दोस्त, बड़ी बड़ी बकरियाँ, अच्छी बकरियाँ मैं आपको 18,500 के हिसाब से दे रहा हूँ। कौन देता है मेरे दोस्त ऐसी बकरियाँ? आप मंडी पे जाए ना, आपको ऐसी बकरियाँ नहीं मिलेगी मेरे दोस्त। मंडी से एक एक दो दो मिलते, ऐसी बड़ी लाट मंडी पे नहीं मिलती मेरे दोस्त। मैं जो आपको बकरियाँ दे रहा हूँ ना, जिम्मेवारी और गारंटी के साथ दे रहा हूँ। लाट की लाट अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी लाट है, एक्टिव और जिम्मेवारी की लाट है। ये देखें मेरे दोस्त, हर बकरी इसमें एक से बढ़कर एक है। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, हमारा सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटे प्रेस करें तक मददगार भी जो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ।